ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा म्हशी आणि रेड्यांची अवैधरित्या वाहतूक करणारा टेम्प पोबज दल आणि विश्व हिंदू परिषदच्या कार्यकर्त्यांनी पकडून टिटवाळा पोलिसांच्या ताब्यात दिला आहे या धा रेडे धा मशींचा समावेश असून पोलिसांनी गुन्हा दाखल करत दोघांना ताब्यात घेतला आहे मशी आणि त्यांचे बछडे यांची मुंबईच्या दिशेने बेकायदेशीररित्या वाहतूक केली जात असल्याची माहिती बजरंग दल आणि भाजप महासचिव अमित वाधवा आणि त्यांच्या कार्यकर्त्यांना मिळाली होती या माहितीच्या आधारे महारळ गावच्या वेशीवर बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी ट्रक क्रमांक एम एच झिरो थ्री डी व्ही नाईन वन टू थ्री थांबवण्याचा प्रयत्न केला मात्र चालकाने तो पळवला असता कार्यकर्त्यांनी पिछा करून ट्रक थांबवत महारळ चौकीवरील पोलिसांच्या हवाली केला आहे पोलिसांनी आरोपी रशीद अली शेख आणि अरबाज ताहिर मलिक यांच्या विरोधात प्राण्यांची छळ अवैधरित्या वाहतूक नियमाखाली गुन्हा दाखल करत सदरचे रेडे म्हशी टोकवडे येथील फांगणे गौशाला येथे सोडण्यात आले आहेत आज जो टेम्पो पकडण्यात आलेला आहे त्याच्यामध्ये जवळपास पंचवीस ते तीस म्हशीचे बछडे आहेत आणि मोठ्या म्हशी आहेत पाच सहा त्याला आम्ही थांबवण्याचा था प्रयत्न केला बजरंग दलचे बरेचसे कार्यकर्ते इथे उपस्थित होते त्याला थांबवण्याचा था प्रयत्न केला परंतु तो न थांबता पळत असताना त्या गाडीचा पाठलाग करून त्याला अडवून ती गाडी पकडण्यात आली त्यानंतर ते, ते आम्ही त्याला चौकीला सुरक्षित घेऊन आलेलो आहोत आत्ता त्याची चौकशी चालू आहे त्याचं परमिट चेक केलं आहे पण परमिटवर दहाच क्वांटिटी आहे आणि मग जर दहा मशीनचा परमिट असून तो तीस पस्तीस मशीन कशा काय घेऊन चालला हा मोठा प्रश्नचिन्ह आहे त्यात सगळे छोटे बछडे आहेत जास्ती प्रमाणात बछडे आहेत हाँ बछड़न की मुक्तता वावी यहाँ सग गोरक्षक प्रयत्न है प्रयत्न कर कल लगभग आठ बजे के करीब में मारण इलाके के बाजू में एक संधिगत ट्रक पकड़ा गया जिसमें 20 से अधिक भैंस और उसके बछड़े थे संधिगत तरीके से वहाँ से जा रहा था कि वहाँ पर बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद के लोगों ने उसको रुकाया उसकी छानबीन की छानबीन करने पर पता चला कि वहाँ पर जो वो बछड़े और भैंसे लाए जा रहे थे वो इलीगल तरीके से लाए जा रहे थे और एक ट्रक में उनको ठूस के डाला गया था जिसमें नहीं चारा था नहीं पानी था तो ऐसे हमको प्राप्त जानकारी के अनुसार ऐसे मालूम पड़ा है कि वो कोल्हापुर से कल्याण बेल बजा जा रही थी हालांकि कोल्हापुर से कल्याण जाने का ये रूट है ही नहीं तो उस पर संदेह हुआ और ये जानकारी आगे निकली और फिर ऑपर पुलिस आई मुझे फ़ोन किया गया तो मैं अपने कुछ कार्यकर्ताओं के साथ वहाँ पर पहुँचा मैंने पुलिस से बात की तो पुलिस ने भी यही जानकारी दी कि ये कोल्हापुर से बॉम्बे जा रहा है लेकिन अभी इसमें ऐसे है कि एक ही ट्रक में ऐसे 20-20 बच्चे भर के लेके जाना जो कि इलीगल है उसमें सब बच्चे रस्सियों से बांध के उनको ठूसा गया था वहाँ पर पानी और चारा कुछ भी नहीं था ऐसे देखेंगे कि कोल्हापुर से अगर आपको बॉम्बे जाना है तो वो बड़ी गाड़ी के लिए ट्रक के लिए बारह से पंद्रह घंटे लग जाते हैं तो ऐसी स्थिति में जानवरों को ठूस के लेके जाना और हमारे गवर्नमेंट की तरफ से भी ये इस पर पाबंदी है तो वो लेके जाना ही गलत है और जो जानकारी पुलिस को आरोपियों से मिली है उस पर न जाते हुए पुलिस को अपनी छानबीन करनी चाहिए कि ये गाड़ियाँ कौन दे रहा है ये जानवर इनको कौन दे रहा है लीगल परमिट निकाल रहे हैं और उनके टावर लोकेशन कहाँ से आ रहे हैं तो इस पर पुलिस को पूरी जानकारी लेनी चाहिए बहुत बड़ा ये ग्रोह है संगठन है इस पर ब्रेक लगनी चाहिए और हमारा पुलिस से ये निवेदन है कि इस पर जानबीन करके पूरा तपास करके ही आगे बढ़े और उस पर ब्रेक लगें देखिए अभी हमें तो पूरा भरोसा कि पुलिस ये जांच करेगी अगर पुलिस का हमें सहयोग नहीं मिलता है तो हमें सरकार का समर्थन है और अगर नहीं होता है तो हम ऊपर अपने जो वरिष्ठ है उनसे बात करेंगे हमारे अपने आमदार से बात भी की है उन्होंने भी हमें आश्वासन दिया है कि मैं आगे जो भी अधिकारी हैं उनसे बात करेंगे नहीं तो हमारे पास दूसरा रास्ता है हम अनशन करेंगे या ऐसा कुछ आंदोलन करेंगे लेकिन मुझे पूरा भरोसा है कि पुलिस इसमें हमें पूरा सहयोग करेगी आकाश सहाने स्वानंद मीडिया टिटवाड़ा ताजा घड़ा स्वानंद न्यूज ला सबस्क्राइब करा बेल आईकॉन वर क्लिक करा